कि उस आदमी के 7 करोड़ रुपए फंसे थे, जिसका दिवाली के बाद उस शख्स से पुलिस कमिश्नर ने 75 लाख रुपए लिए, कि 29 तारीख से जबरदस्त प्रदर्शन कर रहे हैं और वो तभी से वहां की संसद के बाहर जमे इन अलावे सड़कों पर टेंट लगा दिए और अपने बड़े बड़े ट्रकों को सड़कों पर खड़ा कर दिया, जिससे रास्ते ब्लॉक हो गए और लोगों के आने जाने का सामना करना पड़ा। लेकिन फ्रीडम ट्रक कॉन्वॉय अभियान को चला रहे प्रदर्शनकारियों के कानों पर जू तक नहीं रही और उन्होंने सरकार पर दबाव बनाने के लिए कई तरीके निकाले। उन्होंने ट्रकों पर कुछ प्रदर्शनकारी तो अपने पूरे परिवार के साथ वहां पहुंचे। पूरे परिवार से मतलब घर में मौजूद छोटे बच्चे भी, वो वहां परेशान न